हाँ। तो डॉक्टर को भी दिखलाया मैंने डॉक्टर को, ठीक है। खांसी आपके कब चल गया फिर क्या देख करा? लेना, ये अच्छे होते 8 दिन सर्वोपरि से तो ठीक है, 2 महीने तो फिर जांच करवा मैंने क्या समस्या। अच्छा फिर तो उसे में सर मिले एक बार सर कौन? ओके सर। मैंने कुछ 4 दिन ली तो मेरी खांसी भी चली गई और वो क्या प्रोडक्ट दिया रोके सर आपने? जी क्या क्या दिया रे सर, इनको एक एलर्जी डॉग दिया था, हाँ एक कफ डॉग दिया था हाँ। और पंतुलसी दी थी, और ये ही पौधे दिए थे। वहाँ आपका कितना पैसा खर्च हो गया था लगभग? मेरे और भी 3-4 बीमारी की है, मतलब मेरे बीपी कम होता है एक गायना डॉग भी दिया सर इनको। और ये सफेद पानी की शिकायत भी थी। वहाँ जैसे मेरे कितना छः- पैसा छः- खर्च कर दिया था? 6,000। वहाँ कितना 5-6 हज़ार रुपये खर्च हो गए थे, यहाँ कितना हुआ? नहीं, यहाँ 6,000 हुआ था, शुरू में 1,000 ही हुआ था। वहाँ भी डॉक्टर को आपने अभी दिखाया, मतलब अभी लगती हाँ, जुलती बीमारी है, कोई ज्यादा बड़ी नहीं थी। ज्यादा मतलब सोनोग्राफी वगैरह तो बोली आपको थी, यहाँ मगर कितने उससे दिन में भी आराम कृष्ण लगा? में 5 सर मिल गया। यहाँ कितने दिन में आराम लग गया आपको? मेरे को 4-5 दिन में लगा। चलो। 2-3 बीमारी से तो पूरे अच्छे हो गए, मतलब कौन कौन सी बीमारी पे? ये मतलब- बाई डिस्चार्ज की प्रॉब्लम ठीक हाँ, हो गई एक होगी? कफ वाली हाँ, कफ वाली। और यहाँ सीने में कुछ जलन पड़ती जलन थी पड़ और रही थी। सीना दुखता था, वो भी अच्छा। अच्छे हो गए। ठीक, कितने दिन में? ये लगभग 8 दिन। ओके, जोरदार तालियां।